जानवरों के कुछ ऐसे फनी मोमेंट जिन्हें देखकर आप बोलोगे ओह माय गॉड। अब कोई कार वाला इस डॉगू को टक्कर मार के चला गया और इसकी दोनों टांग टूट गई हैं। अरे ये तो एक्टिंग कर रहा है। इधर इस डॉगू को लगा यहाँ मस्त खेलूंगा, लेकिन गया पानी में। अभी ये बिल्ली पूल का पानी पी ही रही थी और जैसे ही ये बंदा आया अभी ये मैडम चिंपांजी को एप्पल दे रही है और चिंपांजी बोल रहा है देना है तो दे, मैं डांस से उछल कूद नहीं करने वाला। अभी ये डॉगू आया और थोड़ी सी खेलने की एक्टिंग की और फिर अचानक से मतलब डॉगू पूरी प्लानिंग करके आया था। यहाँ पर ये डॉगू मस्त सो रहा था और फिर तभी बिलैया ने जोर से